अगर आपकी गाड़ी भी इसी तरह किसी भी जगह पे, किसी भी आप शहर से बाहर है या किसी साइड पे या किसी हाईवे पे, अभी हम लोग आए हुए किसी जंगल में साइड पे घूमने के लिए आए हुए थे, तो हमारी गाड़ी यहाँ पे स्टार्ट नहीं हो रही। अभी मैं इसको चेक करूँगा कि इसका क्या मसला है, ये स्टार्ट क्यों नहीं हो रही। अभी हम यहाँ पे इसके सबसे पहले इसका करंट चेक करेंगे, क्या इसका करंट कहाँ से शॉर्ट है, क्योंकि अभी हम लोग आए हुए साइड एरिया में घूमने के लिए आए हुए थे। तो हमारी गाड़ी यहाँ पर जैसे हमने स्टॉप की, दोबारा स्टार्ट करने की कोशिश की हमने, तो हमने जब स्टार्ट करने की कोशिश की थी गाड़ी सेल्फ ले रही है गाड़ी और स्टार्ट नहीं हो रही, यानी कि इसका इंजन में आया इसका करंट शॉर्ट है या इसका कोई और मसला है, फ्यूल के इशू है, जो भी है अभी हम ये देखेंगे। सबसे पहले इसका चेक करने का तरीका ये है कि आपने इसका जो वायर का करंट होता है ये आपने चेक करना है, जो प्लग का इग्निशन कोयल का जो करंट है ये चेक करना है। इसको चेक करने का तरीका ये है कि ये आप ये देख लें, डिस्ट्रीब्यूटर इसको बोलते हैं। यहाँ पे चार, अगर ये 3 सिलेंडर गाड़ी है, 3 सिलेंडर, तो इसमें ये 3 तारें यूँ होगी और एक मेन तार होगी। तो इस तार को आपने, इस वायर को बाहर निकालना है, थोड़ा दूर फासले से पकड़ना है और गाड़ी के इंजन के साथ आपने इसको ऐसे पकड़ना है। इसको आपने थोड़ा फासले से पकड़ना है। फासले से पकड़ने के बाद आपने इसको थोड़ा गाड़ी का फासले पकड़ेंगे, हम इसको सेल्फ घुमाएंगे, इग्निशन को सेल्फ घुमाएंगे। सेल्फ मारे भाई, न्यूट्रल की थी मैंने और उसमें। अब ये देखें यहाँ स्पार्क नहीं कर रही। अगर ये स्पार्क करेगी तो उसका मतलब इसमें करंट है। फिर आपने फ्यूल की चेक करना है या कोई और इशू चेक करना है। अब ये स्पार्क नहीं कर रहा है, इसका मतलब इसमें इग्निशन का करंट नहीं आ रहा। स्विच बंद कर दें। उसके बाद हमने इसको चेक करना है। सबसे पहले हमने ये वायर चेक कर ली, इसकी सारी वायर्स लगी हुई हैं, ये वाली वायर जो लगी हुई है डिस्ट्रीब्यूटर की लगी हुई हैं। उसके बाद जो कोयल की वायर है ये भी लगी हुई है, देखिए कनेक्शन सारे हुए हैं। अब इसकी वायर सारी क्लियर है, तो इसका मतलब ये है कि गाड़ी के अंदर से फ्यूज़ का क्यों मसला है। आप किसी साइड एरिया में, तो आपके पास टेस्टर नहीं है, इस तरह की सहूलत नहीं है, आपको नहीं पता इसके फ्यूज़ कहाँ हैं, तो आपने गाड़ी को क्या करना है, डायरेक्ट स्टार्ट करना है। अब मेरे पास टेस्टर है, इसको मैं फ्यूज़ तो इसका चेक कर लूँगा, मगर ये वीडियो मैंने आपके लिए इसलिए बनाई है कि आप खुदा न खास्ता इस तरह किसी जगह में अगर आप फंस जाते हैं तो आपने क्या करना है। सबसे पहले आपने ये करना है कि आपने कोयल चेक का करंट चेक किया। करंट चेक करने के बाद आपके सामने करंट इसमें नहीं आ रहा, तो मैंने इसको डायरेक्ट करना है। डायरेक्ट करने का तरीका ये है कि सबसे पहले आपने ये जो वायर्स की आपने करंट चेक कर लिया, नहीं आ रहा। उसके बाद आपने ये ब्लैक कलर की जो वायर है, इस वायर को भी देखें, वायर इसकी बिल्कुल जुड़ी हुई है, कनेक्शन क्लियर है। मैंने टैप उठाई तो इसका मतलब कनेक्शन है इसका क्लियर है, वायर्स लगी हुई हैं। एक वाइट तार होगी या इस तरह ग्रे कलर की होगी, कुछ भी होगी, और ब्लैक कलर और वाइट कलर की जो तार होगी ना, जो ब्लैक कलर की वायर है इसके बीच में वाइट कलर की एक लाइन होगी। इस तार पर आपने ये करना है कि आपने प्लस वाली जो साइड है इसको यहाँ से आपने करंट लेना है मेन, और इस करंट को आपने इस ब्लैक तार के साथ आपने अटैच कर देना है। अब मैं इसके साथ टच कर रहा हूँ तो मेरी किट भी ऑन हो रही है सीएनजी की, और मेरा पंखा भी ऑन हो रहा है। इसका मतलब है मेरी गाड़ी का इग्निशन ऑन हो रहा है, ठीक है। यहाँ से हम ये देखें, ऐसे ये टच करूँगा मेरी पूरी गाड़ी में करंट आ चुका है। अब इसको मैं सेल्फ मारूंगा, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। तो अभी मैं इसको ट्राई करता हूँ, उसके बाद सेल्फ मार के चेक करते हैं गाड़ी स्टार्ट हो रही है नहीं हो रही। अभी मैंने इसको डायरेक्ट किया है और ये वायर भी लगी हुई है। अब मैं इसको डायरेक्ट यहाँ से स्टार्ट करूँगा, तो उम्मीद है कि ये गाड़ी अब इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि इसमें जो मेन फॉल्ट था करंट का था, वो करंट मैंने अब ये हमारी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। अब मुझे इसका फ्यूज़ चेक करना है कि इसके फ्यूज़ में क्या फॉल्ट है, वो एक बात की बात है। अब मैंने इसको स्टार्ट कर लिया, मैं मैकेनिक तक या किसी इलेक्ट्रिशियन तक पहुंच जाऊंगा। तो इसका मेरे पास ये टेस्टर मौजूद है, प्लास मौजूद है। आपने भी जब भी कहीं लॉन्ग पे निकलना हो या घर से बाहर निकलना हो, आपने अपनी गाड़ी पे कम से कम एक अदद प्लास, टेस्टर, स्क्रू ड्राइवर और उसके बाद 10 की चाबी आपने अपनी गाड़ी में रखनी है। उसके बाद जब भी कहीं खुदा न खास्ता इस तरह का मसला हो तो आप अपनी गाड़ी को खुद ठीक कर सकें। उसके बाद आपने मैकेनिक के पास जाना है, मैकेनिक से अपना काम प्रॉपर तरीके से काम करवा लेना है। अभी हमारी गाड़ी क्लियर है। अब इसको मैंने मैकेनिक के पास जाने की ज़रूरत है, इसके फ्यूज़ वगैरह मैं खुद चेक कर लूँगा। फ्यूज़ चेक करके मैं आगे कंटिन्यू कर लूँगा अपने सफ़र को, अपने जो हमारा घूमने फिरने का प्रोग्राम है इसको हम कंटिन्यू करेंगे। बहुत सारे मेरे भाई कहते हैं कि आप अपना नंबर बताया करें वीडियो के एंड में। मेरा नंबर है 0300 5635 हमारी वर्कशॉप है डिफेंस व्यू फेज़ 2 कराची। मैं दोबारा बताता हूँ, डिफेंस व्यू फेज़ 2 कराची में हमारी वर्कशॉप है, इकरा यूनिवर्सिटी के करीब। मेरा मोबाइल नंबर है 0300 5635 076।